यह लड़की दुकान पर पान मसाला खा रही थी, तब एक लड़का उसके फोन से उसके फोन के अंदर डेटा कोई सेव कर देता है। तब लड़की जैसे ही फोन पेटी में रखने से निकलती है, तब दुकानदार वाला कहता है, अरे मैडम जी, फोन तो मेरा है, मैंने यहाँ पर रखा हुआ था, तुमने कब चोरी कर लिया? तब लड़की ने कहा, आपका दिमाग खराब हो गया है क्या? ये क्या बेके बैके बात कर रहे हो? बोलकर बोल। तब लड़का ने कहा, अरे मैडम, आपको यकीन न हो तो देखो, ये फोन मेरा फेस लॉक से ही खुल जाएगा, अभी फोन करने पर खुल जाता है, और देखो उसके अंदर मेरे फोटो और वीडियो है, बोलकर बोलता। तब वहाँ पर पुलिस वाले आ जाते हैं। अभी दुकान बाहर वाले के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट में 16 इमोजी टाइप करके जाना। अंत में पुलिस वाला ने इस लड़की का फोन का डेटा चुराते हुए देख लिया, फिर उसको गिरफ्तार करके पुलिस थाने ले जाता है।